स्कोडा सुपर गाड़ी पेट्रोल इंजन है। इसमें क्या हो रहा है, एक नंबर सिलेंडर ना अपना ये मिस फायर हो रहा है, मिस फायर डिटेक्टेड है। इसको ओके करके देखते एकदम। इग्निशन ऑन है ना। P01 है हाइट सिलेंडर। स्पार्क प्लग खोलो ना, चारों एक ही खोलो। एक ही करो। तो इधर इधर पे देख सकते हैं इसके स्पार्क प्लग का क्या कंडीशन है। ये पूरा ऑयल ऑयल हो गया है। और ये इसका इग्निशन कॉइल है पूरा ऑयल से है, तो इससे भी अपना सिलेंडर में मिसिंग करेगा। ऑयल आएगा तो भी मिसफायर करेगा। इसको भी हम लोग क्या करेंगे, क्लीन करके फिर इसको स्टार्ट करके चेक करते हैं। इसके एक नंबर सिलेंडर में भी ऑयल है पूरा। भी जो ऑयल इस इधर से आता, ये टाइफाइड कोर से जो ऑयल लीकेज होता है ना, वो जाके भी अंदर भी चले गया इसके पिस्टन पे। तो अभी इसको हम क्लीन करके वापस फिटिंग करके फिर चेक करते हैं गाड़ी मिसिंग कर रहा है क्या नहीं, अपना फॉल्ट कोड आ रहा है या नहीं आ रहा है। तो स्प्रे लो ना इधर, क्लीनर लो उसका। इसको भी क्लियर कर लेते हैं। पानी कब तक आएगा? चल गाड़ी स्टार्ट कर। साइलेंट हो गया, मिसिंग बन गया ना अभी। तो इधर अभी इधर देख सकते हैं, इधर कोई इंजन में मिसिंग नहीं है अभी। ये पहले ऐसा मिसिंग करा था इंजन पूरा। हल्का रेस ले। बस बस कर। एक मिनट वापस एक बार इसके अंदर चेक कर लेते हैं। गाड़ी बंद कर, इग्निशन ऑन करके रख। सिस्टम सिलेक्शन में जाएंगे आप लोग, इधर ECM में जाएंगे, ECM कंट्रोल मॉड्यूल, रीड द फॉल्ट कोड। तो इधर अभी नो फॉल्ट कोड है। तो अपना जो प्रॉब्लम था वो स्पार्क प्लग के अंदर ऑयल आ रहा है। जैसे कि जो इसका ये टाइफाइड कोर होता है ना, इसके अंदर एक सील होता है, इसका पैकिंग लीक हो जाता है तो उसके अंदर ऑयल भर रहा है। तो जाके ऑयल इग्निशन कॉइल और प्लग के बीच में ऑयल भर जा रहा है इसके अंदर। इसके लिए वो गाड़ी मिसिंग करने लग रहा है, अपना अंदर चेक इंजन लाइट ब्लिंक करने लगता है। तो उसको भी हमने क्लीन करके लगाया, बट ऐसा चलेगा नहीं। इसका भी टाइफाइड कोर खोल के हम इसका पूरा जो पैकिंग ना चेंज करेंगे। पहले किसी ने इधर चेंज किया हुआ है, जो कि देख सकते हो ये प्रॉपर काम नहीं किया हुआ है इधर पे ना। इसमें ये नहीं चलता है सब। इसका जो ओरिजिनल किट होता है ना, रिंग आता है, वही इसमें डालना रहता है, तो ये चलेगा ये सब गाड़ियों में। बॉन्ड लगा के नहीं चलता है वो। कुछ टाइम चलने के बाद में, हाई टेम्परेचर पे जाने के बाद में वो हीट होकर लीक होने लगता है। तो इसको भी हम लोग इसको टाइफाइड कोर से खोल के इसका रिंग डालेंगे वगैरह, फिर इसका चार स्पार्क प्लग क्लीन करके लगा देंगे। क्योंकि अभी तो अपना प्रॉब्लम सॉल्व हो गया है, लेकिन कुछ टाइम चलने के बाद में रिटर्न ये प्रॉब्लम आएगा। तो इसके लिए इसको खोल के करना ही बेस्ट है। तोड़ना चाहते